दोस्तों ये मोबाइल है टेक्नो का और इसमें स्पीकर नहीं काम कर रहा है। तो आज हम इस मोबाइल को सही करेंगे। इस मोबाइल का स्पीकर हम आज सही करेंगे। तो कैसे सही होता है आज मैं बताऊंगा। स्पीकर इसका अब खोलने के बाद ही मालूम चलेगा। कस्टमर बोल रहा है कि इसका स्पीकर नहीं काम कर रहा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो जरूर कर लेना। एक प्यारा सा कमेंट आपको कर देना है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो आपको शेयर भी कर देना है, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक मल्टीमीटर लेना है, ठीक है। सिंपल साधारण सा आपका काम है ये। बहुत ही ईजी तरीके से आप एक सॉल्व कर सकोगे, ठीक है। मल्टीमीटर को लेना है। मल्टीमीटर को बीप रेंज पे सेट करके उसके बाद यहाँ पे स्पीकर, सबसे पहला पॉइंट आपको चेक करना है। स्पीकर हमारा सही है, ठीक है। ये बीप की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब हमारा स्पीकर सही है। अब चेक करेंगे जहाँ पर स्पीकर का जो पॉइंट बैठता है, टच होता है, उस जगह को हम चेक करेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपको चेक करना है। और सीसी बोर्ड को आपको थोड़ा सा प्रेस करके यानी दबा के रखना है। उसके बाद आपको ये चेक करना है कहीं ये शॉर्ट तो नहीं है। तो ये यहाँ पे कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है, कोई बीप की आवाज़ नहीं आ रहा है, शॉर्टिंग भी नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस मोबाइल का सीसी बोर्ड को हमें निकालना है बाहर निकालने के बाद आपको जहाँ पे आपका स्पीकर टच होता है उस पत्ते को आधे पर काट लेना है, यानी कि तोड़ देना है आधे पर, ठीक है। कुछ इस तरह से निकालना है। निकालने के बाद आधे के बाद कट कर देना है। तो कट करने के बाद यहाँ से कुछ इस तरह से कट कर देना है। कट करने के बाद आपको फिर से दोबारा से वही काम करना है, चेक करना है, ठीक है। तो चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को फिर से दोबारा से लेना है और यहाँ पे दोनों प्रोब पे चेक करना है, यहीं शॉर्टिंग तो नहीं, यहीं तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी शॉर्टिंग हमें नहीं दिखाई दे रहा है। अब हम दूसरा काम हम करेंगे क्या, हम जंपर करेंगे। जंपर कहाँ करेंगे, कुछ इस तरह से करना है। और जहाँ पे स्पीकर आपका टच होता है, स्पीकर का वायर जहाँ टच होता है उस जगह को आपको जो है जंपर कर देना है। और नीचे के साइड में आपको टेप लगा देना है। जहाँ पे आप जंपर की हो नीचे की साइड में आपको टेप लगा देना है ताकि सटे ना या शॉर्ट ना हो। तो हम रिंगर बॉक्स को करेंगे सेट, और सेट करने के बाद हम इसमें चेक करेंगे कि हमारा स्पीकर का आवाज़ आ रहा है या नहीं, ठीक है। तो फटाफट से हम इसे चेक कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आज का, इसलिए मैं बोलता हूँ कि वीडियो को शुरू से लास्ट तक आपको ज़रूर देखना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि आप स्मार्टफोन नहीं चला रहे होंगे, आप स्मार्टफोन अगर चला रहे हो तो आपके मोबाइल में भी ये दिक्कत देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हम आवाज़ को बढ़ा घटा के सेटिंग से देख रहे हैं तो यहाँ पे आवाज़ कोई बता ही नहीं रहा है कि हमारा स्पीकर काम कर रहा है। स्पीकर हमारा काम नहीं कर रहा है। यूट्यूब वगैरह हम चला रहे हैं फिर भी नहीं काम कर रहा है। ये सब कुछ सही है फिर भी ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है। अब दूसरी पॉइंट आती है आपका यहाँ पे दूसरे तरीके से आजमाने का, ठीक है। एक एक चीज़ अच्छे से मैं बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। जब भी मैं वीडियो लेकर आता हूँ आपको मैं बहुत ही अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो गाना हमारा चल रहा है बट इसमें आवाज़ नहीं आ रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, ठीक है, बहुत ही ध्यान से देखना दोस्तों। आते हैं तीसरे पॉइंट पे। दूसरा तो मैंने बता दिया। तो यहाँ पर आपको दूसरा स्पीकर लगा देना है। तो एक हम दूसरा स्पीकर रखे हुए हैं जो कि एक कीपैड फ़ोन का स्पीकर है। हम यहाँ पे लगा के चेक करेंगे कि हो सकता है कभी कभी स्पीकर जब आप रिंगर बॉक्स को बैठाते हो तो हो सकता है कभी दब जाता है स्पीकर, तो आपका आवाज़ नहीं दे रहा होता है। ऐसा मैंने केस बहुत सारी सॉल्व किया है। जो मैंने स्पीकर बैठाया उसके बाद इसे रिंगर बॉक्स बैठाते ही आवाज़ नहीं आता, ठीक है। हमने ये दूसरा स्पीकर लगाया और यहाँ पे देख सकते हो। अब चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे आवाज़ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। आवाज़ ये अभी भी नहीं आ रहा है। अब हम चौथा स्टेप हम आजमाएंगे। चौथे स्टेप में आपका ये प्रॉब्लम सही हो जाएगा, ठीक है। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक आपको देख ही लेना है। आपको प्रॉपर तरीके से मालूम चल जाए कि आपके साथ भी ऐसा हुआ है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि बहुत ही हेल्पफुल वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखना है आपको। तो दोस्तों हम कर चुके हैं सारा काम, लेकिन ये हमारा सक्सेसफुल नहीं हुआ। अब एक स्टेप ऐसा हम बताएंगे कि आपका सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे हम दिखा रहे हैं चिमटी से, यहाँ पे 2 कॉइल लगे होते हैं जो कि स्पीकर के लाइनिंग की तरफ जाता है, जो कि स्पीकर में आवाज़ जाता है, ठीक है। वही कॉइल हमारा ख़राब हो चुका था और कहीं पे कस्टमर दिखाया था ये टूट गया था। तो हमने अभी ये जंपर कर दिया। दोस्तों ये लास्ट स्टेप है, इसके बाद हमारा मोबाइल का आवाज़ आने लगेगा। तो हमने ये दोनों कॉइल को जो है आपस में शॉर्ट कर दिया। और यहाँ पे देख सकते हो आवाज़ शायद आपको सुनाई दे रहा होगा। और ये मोबाइल का हमारा आवाज़ आ रहा है, ठीक है, बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है।
तो हमने जो इसमें रिंगर था उसको हमने फिक्स कर दिया है, बहुत अच्छी तरीके से आवाज़ आ रहा है। अब एक बार हम सेटिंग में जाके देख लेते हैं कि हमारा सेटिंग से आवाज़ आ रहा है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ रहा हमारा सेटिंग, तो यहाँ पे देख सकते हो हमने ये आवाज़ बढ़ाया तो आवाज़ आ रहा है। बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक हमें देख ही रहे हो तो सब फॉलो करके एक प्यारा सा कमेंट आपको कर देना है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो हमेशा लाते रहेंगे और हमेशा हमें आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा।